अस्सलाम जी, दिस इज़ उमर अशरफ। खुशके को नीचे रख लेंगे यहाँ से और दराज खोल के। खुशका विल बी हेयर। रोटी तैयार कर लेंगे। सालन तो हमारा इंशाल्लाह भी तैयार हो ही जाएगा। कलर आ गया, ठीक है। अब हम ये सालन जो इसमें ऐड कर देंगे। इसे खाली कर देंगे। ठीक है जनाब, ये तैयार हो जाएगा इंशाल्लाह। रोटी हमारी तैयार हो जाएगी इंशाल्लाह। तो ये थी हमारी वीडियो आज की अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाल्लाह किसी और वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करेंगे इंशाल्लाह। ये है हमारे पास चिकन के नगेट्स। एक आध ये भी इसमें ऐड कर लेंगे। ये हमें नगेट्स भी इसमें ऐड कर लेंगे, ठीक है। बाकी नगेट्स हम वापस डाल देंगे। रोटी हमारी तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है जनाब, दिस इज़ द वीडियो ऑफ टुडे's डिनर। इस तरह छुपा लेंगे तुम चाहे बचो जितना, तुमको चुरा लेंगे। तो जी नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये खाना तैयार हो गया है अल्लाह की रहमत से। और इंशाल्लाह हम किसी और वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। उमर अशरफ में याद रखिएगा, इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। इसमें थोड़ा सा पानी हमें ऐड करना पड़ेगा, वरना ये काम नहीं चलेगा हमारा। ठीक हो गया। वरना प्याज सारा जो है ना जल जाना था, वरना फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो रोटी हमारी तैयार हो गई थी अल्हम्दुलिल्लाह। रोटी को इसमें यहाँ रख देंगे, ठीक है। अब सालन को थोड़ा सा हमने देखना है कि क्या बनता है इसके साथ। तो जी नाज़रीन हाज़रीन, ये हमारा खाना माशाल्लाह तैयार हो गया, ठीक है। इसको थोड़ी देर पकाएंगे हल्की आंच पे, और इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात करेंगे। दिस इज़ उमर अशरफ साइनिंग ऑफ। थैंक यू वेरी मच।